إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في سورة النساء فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا حضرات گرامی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے سورۃ النساء سورہ نمبر 4 اور آیت نمبر 36 پڑھی ہے بہت ہی مشہور و معروف آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے 10 اہم باتوں کی تعلیم دی ہے مفسرین نے یہ لکھا ہے کہ عام طور سے تورات و انجیل میں 10 کمانڈز کے نام سے بہت مشہور ہے گویا کہ یہی باتیں ہیں تو ان 10 باتوں کی تعلیم گویا کہ ہر شریعت میں رہی ہے یہود و نصارہ کے پاس بھی تورات و انجیل میں اور آخری امتی آخری نبی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں قرآن مجید میں بھی ہے کیا ہے یہ 10 باتیں ان 10 باتوں میں عقیدہ اور اخلاق کے باہمی ترابط اور تعلق ہے صرف عقیدہ نہیں بلکہ عقیدے کے ساتھ ساتھ بہترین اخلاق کے بہترین حسین امتزاج اس میں پایا جاتا ہے اور آج میرے خطبے کا موضوع بھی یہی ہے کہ اخلاق اور عقیدے کا بہترین کمبینیشن یا تعلق اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا اللہ کی عبادت کرو اور اللہ کی عبادت میں ذرہ برابر بھی کسی کو شریک نہ کرو یہ اسلام کا عقیدہ ہے اسلام کی بنیاد ہے اسلام کے بلیو اور فیت ہے اور اسلام کا یہی منہج ہے کہ عبادت اللہ کی کرو اطاعت نبی کی کرو اور بڑے بزرگوں کی عزت کرو کیا ہے بہت سمپل طریقے سے میں نے آپ کو سمجھایا عبادت اللہ کی کرو طریقہ عبادت میں نبی کا اپناؤ نبی کی اطاعت کرو اور بڑوں کی عزت کرو اگر بڑوں کی عبادت کر دیئے تو شرک ہے نبی کی عبادت کر دیئے تو شرک ہے اطاعت نبی کی چھوڑ کے اگر تم غیر نبی کی بات کو مان لیے نبی کی بات آ گئی نبی کی بات کو چھوڑ کر اگر ہم نے اماموں کی بات بڑے بزرگوں کی بات خوابوں کی بات لے لی ہیں یہ بھی غلط ہے یہ اسلام کا فلسفہ ہے
इस्लाम की बुनियाद है, यह अकीदा है कि अल्लाह की इबादतों में किसी को शरीक ना करो। और इबादत कैसे करना, इबादत तो हुनूद नसारा और यहूद भी करते हैं, इबादत कैसे करना है, नबी के तरीके पर करना, वला तुशरिकु बिही शैआ, और शिर्क से बचते हुए, जरा बराबर शिर्क ना हो, नबी के तरीके पर हो। उसके बाद देखिए बाकी नौ चीजों का ताल्लुक अखलाक से है। क्या फरमाया, वबिल वालिदैन एहसाना, वालिदैन के साथ उसने सुलूक करना। अल्लाह के बाद सबसे बड़ा हक जो आयद होता है, अल्लाह उसके रसूल की तालीमात के बाद सबसे बड़ा हक जो आयद होता है वह है वालिदैन का हक। अल्लाह ताला ने हमको पैदा किया लेकिन वालिदैन को जरिया बनाया, सोर्स बनाया। इस दुनिया में हम आंख खोलते हैं तो वालिदैन के जरिए से, इसीलिए अल्लाह के बाद सबसे बड़ा हक वालिदैन का है। वबिदिल कुर्बा, इसी तरह से अपने रिश्तेदारों के साथ उसने सलूक करना। वलियतामा, यतीमों के साथ उसने सलूक करना। वलमसाकीन, मिस्कीन के साथ उसने सलूक करना। वलजारी दिल कुर्बा, अपने वो रिश्तेदार जो पड़ोस भी हैं, रिश्तेदार भी हैं पड़ोस भी हैं, उनका डबल हक बनता है, उनके साथ उसने सलूक करना। इसी तरह से वलजारिल जुनुब, वो पड़ोसी जो रिश्तेदार नहीं है। अल्लाह अकबर, देखो पड़ोसी के ताल्लुक से दो दो अल्फाज हैं, दो दो अल्फाज हैं, पड़ोसी के अजीम हुकूक हैं। और इसी तरह से साहिब बिल जम, सफर के साथी, सफर का पड़ोसी, सफर का साथी, वक्ती तौर पर, टेम्पररी तौर पर आपका कोई मुसाफिर है, आपके कोई सफर का साथी है, आप ड्राइवर हैं, आपके पीछे कोई बैठा हुआ है, वो आपके सफर के पड़ोसी है, हुस्ने सुलूक के मुस्ताहिक है, इस्लाम की ये तालीम है। आप कहीं ट्रैवल कर रहे हैं, आपके साथ कोई सफर का साथी है, वो आपके हुस्ने सुलूक का मुस्ताहिक है, गर्चे वो गैर मुस्लिम ही क्यों ना हो, इंसान होने की हैसियत से उसके साथ हुस्ने सुलूक, ये इस्लाम की तालीम है मेरे भाइयों। और इसी तरह से आखिरी बात कहा कि वबिन सबील, और मुसाफिर, कोई भी मुसाफिर आया आपके पास, मुसाफिर का हक है, उसके साथ उसने सलूक किया जाए। वमा मलकत अईमानुकुम, और तुम्हारे हाथ के अंडर में काम करने वाले लोग, जो भी तुम्हारे अंडर में काम करते हैं, उनके साथ उसने सलूक करना है, उनका ख्याल रखना है। यह नहीं कि तुम उनके हुकूक को पामाल किया करो, अल्लाह के पास बड़ा जवाब देना पड़ेगा। ये इन बातों को बयान करने के बाद अल्लाह ताला ने क्या कहा पता है, अल्लाह अकबर, अल्लाह के कलाम पे कुर्बान जाए, इन्ना अल्लाह ला युहिब्बु मन काना मुख्तालन फखूरा, अल्लाह ताला उसको हरगिज हरगिज पसंद नहीं करता है जो बड़ा मगरूर है, बड़ा दिखाने वाला है, दिखावा जिसके पास है, मुतकब्बिर है, मगरूर है, ओहदे का लालची है, दिखावे के लालची है, शोहरत पसंदी चाहता है, हर तरह के दिखावे के काम में है। क्योंकि इन हुकूक की अदायगी के लिए सबसे बड़ी रुकावट है इंसान के अंदर गुरूर और तकब्बुर की कैफियत। क्यों, मैं बड़ा, ये सफर का इन्हें, ये यतीम, ये मिस्कीन, ये गरीब, ये मेरा पड़ोसी, ये कौन है, ये मेरे अंडर में काम करने वाले, ये कौन वो कौन। मन काना मुख्तालन फकूरा, कुर्बान जाए अल्लाह के कलाम पे, रब के कलाम पे, अल्लाह अकबर, कहा कि देखो ये जो हुकूकुल इबाद हैं, अच्छे अखलाक के मुजाहरे के लिए सबसे बड़ी रुकावट है इंसान का गुरूर और तकब्बुर। इसलिए कहा अल्लाह ताला हरगिज पसंद नहीं करता है जिसके पास गुरूर और तकब्बुर है। हजरत, आयत की मुख्तसर सी तशरीह के बाद आइए हम देखते हैं कि अकीदा और अखलाक के दरमियान कॉम्बिनेशन क्या है, कॉम्बिनेशन क्या है। अकीदा और अखलाक ये दोनों लाजिम मलजूम है, कभी एक दूसरे से जुदा नहीं हो सकते, और अगर हो तो मुकम्मल अकीदे वाला नहीं और मुकम्मल अखलाक वाला नहीं हो सकता है। हर नबी की दावत में पहली चीज ये रही, जो लोग कहते हैं कि नबी 13 साल तक सिर्फ अकीदाए तौहीद की तालीम दिए, गलत बात है, गलत बात है। आप अकीदाए तौहीद के साथ साथ अखलाक की भी तालीम देते रहे। मैं आपको दलील दूंगा, हर नबी को अल्लाह ताला ने भेजा तो सबसे पहला पैगाम दिया, सूरतुल नहल में अल्लाह ने बयान फरमाया आयत नंबर 36, वो भी वलकद बअसना फी कुल्ली उम्मतिर रसूला,
अनिबुदुल्लाह वस्तनिबुत तागूत, हमने हर उम्मत में एक रसूल को भेजा, रसूल ने आकर पहला पैगाम यही दिया, अनिबुदुल्लाह अल्लाह की इबादत करना, वस्तनिबुत तागूत और शिर्क और शिर्क के मजाहिर से बच जाना। हर नबी ने यह तालीम दी, पहली तालीम, और उसके साथ अखलाक की तालीम दी। दलील में देता हूं सूरह शुरा, जिसमें अल्लाह ताला ने तकरीबन नबियों का तस्किरा किया है, उनकी दावत का तस्किरा किया। नूह अलैहिस्सलाम को ले लीजिए, नूह अलैहिस्सलाम दुनिया के पहले रसूल हैं। उन्होंने अपनी कौम में जहां पर दात और तबलीग, वद, नसर, याऊस, याऊस, इन तमाम चीजों से माबूदा ने बातिला से रोका, शिर्क से टोका और अकीदे की तालीम दी। साथ ही साथ उनके कौम में एक अखलाकी खराबी थी, वो क्या है? जात पात छूत छात, ऊंच नीच। जैसे कि उसी सूरे में अल्लाह ताला ने फरमाया, जब नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लोगों को दावत दी, उन्होंने क्या कहा पता है? अनुअमिनु लका वत्तबअकल अर्दलून, हम तुम पर ईमान लेकर आए, ये कौम के घटिया लोग और कमतर लोग तुम्हारे साथ हैं, हम तो बड़े हैं। देखिए तकब्बुर गुरूर, हम क्यों बात माने? हम क्यों? हम बड़े हैं, ये तो तुम्हारे जात पात और उसके हसब नसब के एतबार से, छूत छात के एतबार से ये निचले दर्जे के हैं। वह तबाकल अर्दलून, ये रुकावट। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि देखो अल्लाह ताला हर एक को बराबर पैदा किया, इस छूत छात जात पात ऊंच नीच का अकीदा नहीं है। तो अकीदे के साथ साथ अखलाक की भी इसलाह की। ये बहुत लंबा मौजू है, मुझे मुख्तसर वक्त में आपके सामने अर्ज करना, इशारा देते हुए आगे बढ़ रहा हूं। इसी तरह से दूसरे नबी जो आदम अलैहि सलाम के जमाने में पाए जाते थे, शुएब अलैहि सलाम। शुएब अलैहि सलाम के कौम में अकीदे के साथ साथ अखलाकी खराबी थी, नाप तोल में कमी बेशी करते थे, नाप तोल में कमी बेशी करते थे और डाका डालते थे। जहां पर शुएब अलैहिस्सलाम ने उनके अकीदे, उनके शिर्क बिदात और खुराफात पर कदगन लगाई, उसके खिलाफ आलम बगावत ऊंचा किए, झंडे को ऊंचा किए, तो साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा वला तबखसु الناس اشياءهم, और कहा कि वह जिनो बिल किस्तास मुस्तकीम, सीधे तरीके से तोलो, लोगों को माल घटाकर मत दिया करो, डाका मत डाला करो, चोरी मत किया करो। इसके साथ देखो अकीदे के साथ साथ अखलाक की भी तालीम दी है। लोग कहते हैं कि सिर्फ अकीदे की तालीम नहीं, गलत बात है। आगे बढ़ें, हूद अलैहिस्सलाम। हूद अलैहिस्सलाम की कौम में जहां पर शिर्क और बिदात और खुराफात थे, साथ ही साथ उनके पास जुल्म, जबरदस्ती और ताकत का गलत इस्तेमाल था। इसीलिए हूद अलैहिस्सलाम ने उनको समझाते हुए कहा कि देखो जहां पर शिर्क से बाज आ जाओ, साथ ही साथ ये कहा कि वैदा बतश्तुम बतश्तुम जब्बारीन, जब तुम मुआखजा करते हो, किसी को पकड़ते हो, बहुत जालिमाना तरीके से गिरफ्त करते हो, इससे बाज आ जाओ, ताकत और ताकत का इस्तेमाल, गलत इस्तेमाल मत किया करो। अकीदे के साथ साथ अखलाक की भी तालीम दी है। इसी तरह से सालेह अलैहिस्सलाम के कौम देखिए, उनके पास फजूल खर्ची थी, बड़े बड़े महलात बनाना, इमारात बनाना और लोगों को दिखाना, उसके इस्तेमाल खुल कुछ नहीं है। इस्लाम ने रोका है कि देखो खामा खामे ऐसा मत किया करो। अतबनूना फी कुल्ली रेइन आया तबसून, क्या तुम बड़े बड़े पहाड़ों पे, ऊंची जगहों पे बड़े बड़े महलात बनाकर दिखावा करते हो बेकार में? फजूल खर्ची मत करो। अकीदे के साथ साथ अखलाक की तालीम दी है। ये सिलसिला जारी है। लूत अलैहिस्सलाम की कौम में हम जिन्स परस्ती पाई जाती थी, होमोसेक्सुअल पाई जाती थी, उनको अकीदे के साथ साथ इस अखलाक की भी तालीम दी गई है। और कहा कि देखो तुम लोग अतातुन अद्दुकरान मिन अलआलमीन, क्या तुम औरतों को छोड़ के मर्दों से शावतरानी किया करते थे? ये तो बहुत घिनौना जुर्म है, गैर फितरी अमल है, अननेचुरल तरीका है, तुम्हें अल्लाह ताला के साथ पास डरना चाहिए। तो ऐसे आप देखिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम और आखिरी नबी के मैं मिसाल दिए देता हूं क्योंकि वक्त नाकाफी है। आखिरी नबी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में 13 साल थे और इस्लाम के 90% अहकाम व मसाइल कहां आए पता? मदीने में। नमाज का हुक्म मदीने में, रोजे का हुक्म मदीने में, जकात के अहकाम व मसाइल मदीने में, हज के अहकाम व मसाइल मदीने में, तिजारत कारोबार बुयू और शिरा के मसाइल मदीने में,
हुदूद और नुजूर के मसाइल मदीने में, सजाओं के मसाइल मदीने में, निकाह और तलाक के मसाइल मदीने में, कस्मे खाने के मसाइल मदीने में, फैसलों के मसाइल मदीने में, आप देखते जाइए सारे मसाइल मदीने की 10 साल जिंदगी में। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 13 साल मक्के में क्या करते रहे? गलत कहते हैं जो लोग कहते हैं कि सिर्फ अकीदे की इस्लाह, तौहीद की तालीम नहीं, तौहीद के साथ साथ अखलाक की भी तालीम देते रहे। आपको मैं दलील दिए देता हूं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आप जिंदगी देख लें। आपकी जिंदगी में सबसे पहली बात कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अखलाक और किरदार थे, आपके जो अखलाक थे, पहली वही नाजिल हुई और खदीजा के पास डरते हुए जो आए, खदीजा ने आपके अखलाक जो गिनाए थे क्या थे? आप हक का साथ देते हो, बातिल का साथ नहीं देते हो, सही बात कहते हो, मेहमान नवाजी करते हो, अच्छे लोगों का साथ देते हो, और जो लोग कमजोर है माशरे के उनके बोझ उठाते हो, आप मेहमान नवाजी करते हो, आप तो गमसारी करते हो, गमखारी करते हो, ये अच्छे अखलाक नहीं तो और क्या बताओ? नबी के नबी बनने से पहले भी अच्छे अखलाक वाले थे। और सही बुखारी की दूसरी हदीस है, बुखारी की तीसरी हदीस है कि शाह रोम हिराकल के पास जब उन्होंने अबू सुफियान जो इस्लाम कबूल नहीं किए थे उनको बुलाकर नबी की तहकीक करना चाहें तो उन्होंने कहा कि नबी तुमको किस बात की तालीम देते हैं? एकदम शुरुआत की बात है, ये शुरुआत की बात है, ये मक्की दौर की शुरुआत की बात है। तो उनकी गवाही कहते हैं कि ये नबी हमें कहते हैं कि एक अल्लाह की इबादत करना, शिर्क ना करना यह अकीदा है। और आगे अबू सुफियान की गवाही है जो इस्लाम कबूल नहीं किए थे, वह क्या नया अमरूना बिस्सलाति वस्सिद्क वलआफाफ, और वह हमें नमाज का हुक्म देते हैं, सच्चाई का हुक्म देते हैं, पाकबाजी का हुक्म देते हैं, इज्जत और इफ्फत की हिफाजत का हुक्म देते हैं, पाकी सफाई का हुक्म देते हैं। इस्लाम की पहली वही इकरा है तो दूसरी वही वो सियाबक फताहिर, तुम पाक साफ रहा करो। ये क्या है? ये अखलाक नहीं तो और क्या है? जाफर तैयार जब हबशा के बादशाह के पास जब हिजरत करके लोग मदीना मक्के से वहां पहुंचे थे, पहली बार हिजरत किए थे, तो मक्के के लोगों ने उनका पत्ता काटने के लिए हबशा के बादशाह के कान भरना शुरू किए, ये लोग ऐसे हैं वैसे हैं। तो उसके बाद जाफर को, हजरत जाफर रजी अल्लाह तआला अनु को बुलाया गया, उन्होंने हबशा के बादशाह के सामने जो तकरीर की कि देखिए आई बादशाह सलामत, हम लोग ऐसे थे वैसे थे, इस नबी ने आकर हमको एक अल्लाह से जोड़ा है, अल्लाह का हक दिलाया है, बंदों का हक दिलाया है, यही हुकूकुल इबाद जो अकीदा, हुकूकुल्लाह जो अकीदा है, हुकूकुल इबाद जो अखलाक है, अखलाक है। आप देखते जाइए, देखते जाइए, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात ने मक्के में आपने जहां पर शिर्क को टारगेट किया, बद अखलाकी को, बद किरदारी को, मुआशरे के हर तरह के फजूल चीजों को खत्म करने के लिए आपने अलम झंडा उठाया और सीना बसपर हुए, इसीलिए आप मक्के में एक अंजुमन कायम किए थे, एक कमेटी बनाई थी, क्या नाम है उसका? हिलफुल फजूल। आप सुने होंगे क्या मतलब उसका हिलफुल फजूल। फजूल के माने फजूलियात, फजूल यानी बेहुदा और बेकार, बद अखलाकी, बद किरदारी और बैड कैरेक्टर के खिलाफ हम हलफ लेते हैं, सब मिलकर इनका खात्मा करेंगे। अल्लाह अकबर। जो कहते हैं कि सिर्फ अकीदे की तालीम दिए, गलत है कि नहीं है? आप बाकायदा कमेटी तश्कील दिए हैं और अकीदे के साथ साथ हुस्ने अखलाक का मुजाहरा और उसकी तालीम देते गए। हजरात याद रखना, अकीदा और अखलाक ये दोनों का ऐसे कॉम्बिनेशन है, कभी एक दूसरे से अलग नहीं हो सकते हैं। और अकीदा जितने मजबूत होंगे अखलाक भी उतने अच्छे होंगे, अखलाक जितने अच्छे होंगे अकीदा उतने मजबूत होंगे। अगर कोई ये कहता मेरा अकीदा बड़ा अच्छा है और अखलाक का कोरा है, वो सिर्फ जबान का है, दावा उसके जबान का है, जबानी दावा है, अल्लाह के पास ठोस अकीदा उसका हो नहीं सकता है। अगर आप कुरान के नुसूस का मुताला करें, अल्लाह ताला ने बारहा या अय्युहल्लज़ीना आमनू, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कहकर किसकी तालीम दिए हैं? अखलाक के तालीम दिए हैं। ईमान वालों सूरह हुजरात पढ़िए, ला यस्खर कौमुन मिन कौम, एक दूसरे का मजाक ना उड़ाया करो, अखलाक की तालीम है। एक दूसरे की गइबत ना किया करो, अखलाक की तालीम है। एक दूसरे के हुकूक अदा किया करो, हकूक को पामाल ना करो, ये अखलाक की तालीम है। एक दूसरे को बुरे अलकाब से, वला तनाबज़ु बिल अलकाब,
अलकाब, बुरे अलकाब से पुकारा ना करो। वजतनिबू कसीरा मिन अज़्ज़न, ईमान वालों ईमान का ये तकाजा है एक दूसरे पर बदगुमानी मत किया करो, एक दूसरे के खिलाफ कार्रवाई ना किया करो। ये सारे अखलाक की तालीमात है मेरे भाइयों। आप देखते जाए किताब सुन्नत में बेशुमार नुसूस आपको मिल जाएंगे। इसी तरह से अगर आप हदीस का मुताला करें, हदीसों में भी आपको बेशुमार नुसूस मिलेंगे अकीदा और अखलाक के कॉम्बिनेशन के ताल्लुक से। नबी ने क्या फरमाया, से बुखारी की हदीस है कि अल ईमान बिदउ व सबउना शुअबा, ईमान के 70 से ज्यादा ब्रांचेस हैं, शाखें हैं। उनमें से आला दर्जे का अकीदा सबसे पहले ला इलाहा इल्लल्लाह, उसके बाद सारे के सारे अखलाक हैं। और अखलाक में कहा कि देखो अदना, उनमें सबसे अदना यही है इमातुल अदा अनित तरीक, रास्ते से तकलीफ दे चीज को हटाना, ये भी गोया के ईमान में दाखिल है। काकुल हया शोबतु मिनल ईमान, और हया शर्म हया ये भी ईमान का एक हिस्सा है। शर्म हया ईमान का एक हिस्सा है। यह अखलाक नहीं तो और क्या है, अखलाक नहीं तो और क्या मेरे भाइयों। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो अपनी बेसत के मकासिद में से आला मकसद करार दिया, बुइस्तु लिउतम्मिम मकारिम अल अखलाक, मेरी बेसत का बड़ा मकसद ही है कि मैं मकारिम अखलाक की तकमील के लिए आया हूं। जहां आप तौहीद के लिए आए थे, अखलाक के लिए भी आए थे, आपने खुद कहा है हजरात। इसी तरह से आप देखेंगे सहाबाए इकराम के अमाल देखें, अमली नमूना अगर आप देखना चाहें, अमली सबूत आपको मिल जाएगा। सहाबाए इकराम इस्लाम में दाखिल होने से पहले, अकीदे में आने से पहले क्या थे? अरब कौम या तो लुटेरे के नाम से, डाकू के नाम से, चोर के नाम से, बेशाइस्ता और गैर महज़ब के नाम से पहचाने जाते थे। हर तरह के बुराइयों के दलदल में फंसे हुए थे। उसके बाद दुनिया के सबसे बेहतरीन इंसान बने, अखलाक के एतबार से, तहजीब व तमद्दुन के एतबार से, किरदार के एतबार से, हुकूमतों के एतबार से, सिविलाइज के एतबार से कैसे बने? अकीदे के बाद ही उनकी जिंदगी में हैरत अंगेज ये सब तब्दीलियां आई है। और अगर हमारे अंदर अकीदा आने के बाद अखलाक में कोई तब्दीली नहीं है, हम दावा ईमान में झूठे हैं, दावा अकीदे में कोरे हैं। याद रखो मेरे भाइयों, बहुत जरूरी है कि हमारा रब रब्बे समी है, वो हर चीज को सुनता है। हम अपनी जबान से बोलते हुए हमारा यकीदा होना चाहिए अल्लाह देख रहा है, अल्लाह आलिमुल गैब है। यकीदा ही नहीं अस्माए सिफात है। अल्लाह तबरक ताला अदल इंसाफ करने वाला है। एक मोमिन का यकीदा होगा, मेरा रब जो अदल करता मैं जुल्म नहीं करूंगा। मेरे रब का यकीदा है अल्लाह ताला जो है, मेरे रब ने यकीदा दिया है अल्लाह ताला तय्यिब है, ला यक़बलु इल्ला तय्यिबा, अल्लाह पाक है पाकी को पसंद करता है। लिहाजा पाक की सफाई अपनाना यह अखलाक है, इस्लाम की तालीम है। अत्तहूरु शत्रुल ईमान कहा, पाकी सफाई ईमान आधा ईमान है। क्यों कहा? ईमान के साथ पाकी सफाई को जोड़ा गया है। जरा बताओ अपने दिल में हाथ रखकर, क्या आज मुसलमानों की मिसाल पाकी सफाई में दी जा सकती है? हम तो ये कहते हैं बड़े जोर से, अखलाक में हम बड़े अच्छे, अकीदे में हम बड़े अच्छे हैं, तौहीद हमारे पास है भाई। तो गोया कि यहूदियाना सोच है, यहूदियों के पास यही नजरिया था, हमारे पास हम अल्लाह के चहीतर बेटे हैं, कुछ भी कर लें, अमल ना भी करें, जन्नत का टिकट हमारे जेब में मौजूद है। याद रखिए मेरे भाइयों, ये बात नहीं है। ईमान के डेफिनेशन आप सुने होंगे, दिल से इकरार, दिल से तस्दीक करना, जबान से इकरार करना, और तीसरा अमल करके दिखाना। और अमल में सबसे बड़ा अमल है, सबसे बड़ी नेकी है हुस्ने खुल्क, बेहतरीन अखलाक, ये सबसे बड़ी नेकी है। नबी से पूछा गया अल्लाह के रसूल गुनाह क्या है, का करने से पहले दिल में खटके वो गुनाह है। अल्लाह अकबर, क्या जामे तारीफ है। और नेकी क्या है, कहा कि हुस्नुस सम या हुस्नुल खल्क, बेहतरीन अखलाक की नेकियों का असल मेयार है मेरे भाइयों। जिसके पास अखलाक नहीं है वो सबसे बड़े, वो सबसे अच्छे अखलाक वाला नहीं हो सकता है। हजरात आइए, किताब सुन्नत, अंबिया, सहाबा इकराम के बाद अब मैं आपको कुछ सलफ सालिहीन के वाकयात बता देता हूं, कैसे ये लोग अखलाक के मेयार में फाइज थे अकीदे के साथ साथ, और क्या बेहतरीन नमूना इनकी जिंदगी में पाया जाता था। हजरात खुलासे के तौर पर एक बात याद रखना कि सारे तालीमात इस्लामी में यही बात है, अल्लाह के हुकूक अदा करो जो कि अकीदा है, और बंदों के हुकूक अदा करो जो कि अखलाक है। अकीदा से अल्लाह का हक अदा होता है, और अखलाक से बंदों के हुकूक अदा होते हैं। अकीदा जन्नत की चाबी है,
तो अखलाक जन्नत के ऊंचे मुकाम हासिल करने के लिए जरिया है। अकीदा इंसान इस्लाम की बुनियाद और बेस है, और खुफिया और एक बेहतरीन उसकी बुनियाद है। तो अखलाक उसके ब्रांचेस हैं, उसके फल और फ्रूट्स हैं। क्योंकि देखो, एक गैर मुस्लिम को अकीदा कब मालूम होगा? जब अंदर आएंगे तब ना। पहले क्या मालूम होता है? हमारे अखलाक और किरदार, हमारे कैरेक्टर। पहले वो मुसलमान को देखते हैं, बाद में इस्लाम को पढ़ते हैं। और ये अखलाक और किरदार गोया के इस्लामी अकीदे का मुजाहरा है। मेरे भाइयों, हमारा अकीदा तो अच्छा है, लेकिन अखलाक में हम बड़े कोरे हैं। हम जबान के पक्के नहीं है, वादे के सच्चे नहीं है। आधा तो अखलाक के अच्छे नहीं है, अतवार के अच्छे नहीं है, वादे के पक्के नहीं है। हम जो धोखेबाज निकलते हैं, और बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आज मुसलमान खुद कहते हैं, मुआमलात करो तो किसी गैर मुस्लिम से करो, मुसलमान अच्छे नहीं है, भरोसे के काबिल नहीं है कि नहीं। हमारा आप बहुत सारे मौके पर होता है, कोई चीज खरीदना गैर मुस्लिम की दुकान से खरीदेंगे। क्यों? धोखा नहीं देते हैं, सही बात ये करते हैं, कीमत बहुत बड़ा चढ़ा कर नहीं लेते हैं। हम गैर मुस्लिम को तरजीह देते हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास, देखो, बड़े अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि आज भरोसे के काबिल वो लोग पाए जाते हैं, अमानत के पक्के होते हैं, वफादार वो होते हैं, दयानतदारी दुनियादी एतबार से पाई जाती है। साथ ही साथ वो लोग ऐसे वादे के पक्के भी होते हैं और हुस्न सलूक भी करते हैं। अभी दो दिन पहले की बात है, एक साहिब आकर कह रहे थे कि हजरत, मेरे घर में बेटी की शादी थी, मेरे रिश्तेदारों में से किसी ने मेरी मदद नहीं की, एक गैर मुस्लिम ने मुझे लाखों रुपया कर्ज के तौर पर दिया। अल्लाह अकबर। याद रखो, हर गैर मुस्लिम ऐसे नहीं होते हैं। आप याद रखो, आप नमाज के बड़े पक्के होंगे, रोजे के बड़े सच्चे होंगे, हज के बड़े अच्छे होंगे, लेकिन लोगों के साथ आपके मामलात क्या है, आपके अखलाक और किरदार क्या है, कयामत के मैदान में पहले इसी के बारे में आपको सवाल किया जाएगा। और अल्लाह ताला अपने हुकूक को कभी माफ कर देगा, लेकिन बंदों के हुकूक को अल्लाह कभी माफ नहीं करेगा। और हम मिसाल देते हैं, आइए मैं आपको शेख अल्बानी रहमतुल्लाह के चंद जुमले आपको सुना देता हूं। शेख अल्बानी जो सलफियों के इमाम है और अहलेदीसों के इमाम है, वो कहते हैं कि मैं शुरू शुरू में ये समझता था, उनके कैसेट नंबर 34, कैसेट नंबर 34 फतावा जिद्दा में ये है कि उनके कैसेट में ये चीज है। उन्होंने कहा, अरबी जुमला भी मैंने लिखा था, वक्त नाकाफी है, कहा कि मैं शुरू शुरू में समझता था कि आलम इस्लाम का सबसे बड़ा आलमिया और मसला, प्रॉब्लम, मुश्किल यह है कि वो अकीदे के कोरे हैं। मुझे फिर बाद में ये लगा कि नहीं, अकीदे के साथ साथ अखलाक के भी ये कोरे हैं। आज हमने इल्म और अकीदे के बड़ा जोर दिया है, अखलाक को एक सिर फरामोश कर दिया है। दोनों जरूरी है। और इसी तरह से आइए, शेख़ुल इस्लाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह के मैं आपको अमल एक नमूना पेश किए देता हूं। उनके शागिर्द रशीद इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि उस्ताद ग्रामी शेख़ुल इस्लाम के एक मुखालिफ था, सख्त बिदाती, बड़ा बिदाती और बड़ा मुखालिफ था। वो शेख़ुल इस्लाम ने उनके खिलाफ बहुत कुछ लिखा है। देखो, अकीदे में कॉम्प्रोमाइज नहीं, लेकिन अच्छे अखलाक का मुजाहरा देखो कैसे हैं। आज हम लोग छोटी छोटी बातों में कुफर का फतवा, बुग्ज़, इनाद, नफरत, सलाम तक नहीं करते, पयाम नहीं। अल्लाह अकबर। यहां देखो शेख़ुल इस्लाम का जो तरीका है। चंद दिनों के बाद शेख़ुल इस्लाम का जो मुखालिफ था, बिदाती, वो इंतकाल कर गया। सबसे पहले उसकी इत्तला उनके शागिर्द इब्ने क़य्यिम को मिली। उन्होंने सोचा, बड़ी खुशी की बात है, मैं जाकर सबसे पहले अपने उस्ताद गिरामी को खुशखबरी दूंगा, वो बड़े खुश हो जाएंगे। मैं भागे भागे आया और कहा कि उस्ताद गिरामी, आपका मुखालिफ जो था, दुश्मन जो था, वो इंतकाल कर गया। मैं सोचा कि सबसे पहले वो अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ेंगे, लेकिन वो संजीदा हो गए और चेहरे पे गम और उदासी साग छा गई और कहा कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। देखो, हम और आप होते तो खुश होते, बड़ा गया मेरा मुखालिफ, मेरा दुश्मन। शेख़ुल इस्लाम इन्ना लिल्लाह पढ़े, सीधा उठे, उनके घर गए, उनके घर वालों को दिलासा दिया और कहा, आज तक तुम्हारे शौहर तुम्हारे सब सहारा थे, इसके बाद हम आपके सहारा है, किसी भी जरूरत के लिए हमें याद करना। कहां है आले हदीसों, कहां है सलफियों? बताओ, सलफियों के इमाम है शेख़ अल्बानी, शेख़ुल इस्लाम इब्ने तैमिया, क्या तुम्हारे पास अकीदा के साथ अखलाक है? बताओ, तुम्हारे का ये अकीदा है, का अकीदे के साथ ही अखलाक है। और इस इंडिया के, मैं एक मिसाल देकर अपनी बात खत्म करता हूं, इस इंडिया के जमीयत अहले हदीस के सबसे पहले अमीर जानते कौन? मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी रहमतुल्लाह।
मौलाना सनाउल्ला अमृतसरी रहिमहुल्ला जिस उम्मत की इससे मसलक अहले हदीस के शेर कहा जाता है और वो बहुत बड़े मुनाजिर थे, किसी मुनाजिरे में हारे नहीं है और जमीयत अहले हदीस की बुनियाद उन्होंने इसके गवर्नमेंट के एतबार से सबसे पहले उन्होंने जो यहां पर रजिस्टर कराया वो 1906 में सबसे पहले रजिस्टर, वरना तो जमीयत अहले हदीस जमात अहले हदीस से सहाबा के जमाने से है। उनका एक वाकया सुना देता हूं, बाकी बात खत्म करता हूं। उनका एक मुखालिफ था, हमेशा उनकी मुखालफत करते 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 एक दिन मौका पाकर सनाउल्ला अमृतसरी के ऊपर कातिलाना हमला किए, कातिलाना हमला किए और उनके पीठ पे चाकू चुबा दिए, चाकू चुबा दिए, जख्मी हो गए, बच गए और मुकदमे में उस इंसान को, उस कातिलाना हमला करने वाले मुखालिफ को जेल की सजा हुई। था वो गरीब, था वो गरीब, जेल की सजा कई सालों तक हुई। उसके बाद हर महीना उनके घर में राशन पहुंचता था, राशन पहुंचता था। जेल की सजा काट के आने के बाद उस आदमी ने पूछा, हमारा गुजर बसर कैसे होता था? कि पता नहीं, एक अल्लाह वाले थे, हर महीना हमारे घर में राशन लाके दिया करते थे। कि कौन है? ढूंढने के बाद पता चला जिस पर कातिलाना हमला किए वही मौलाना सनाउल्ला अमृतसरी रहिमहुल्ला। उन्होंने खुद उनके घर में जाकर राशन पहुंचा कर आए। कहां वाले हदीसों, बताओ आज तुम कह सकते हो कि मुसलमान को देखना है, अकीदे को देखने वाले हो, हमको देखो, कह सकते हो? आज हमारा अकीदे का मेयार तो अच्छा है, बड़े जाम से हम कहते हैं, लेकिन हमारे अखलाक का मेयार क्या है? अखलाक में हम कितने कोरे हैं? आज जिनके पास अकीदा है अखलाक नहीं है, जिनके पास अखलाक है उम्मत का आलमिया है, उनके पास अकीदा नहीं है। दोनों को साथ लेकर चलो, इस्लाम ही कहता है, इस्लाम के ही तालीमात है। अगर दोनों को साथ लेकर नहीं चलोगे तो हम कामयाब नहीं हो सकते हैं। आज हम लोग बड़े जाम से कहते हैं अकीदे के बड़े हम पक्के हैं, हम शिर्क नहीं करते हैं, लेकिन अखलाक उनके देखो, ज़बाने रसूल से कौल अल्लाह कौल रसूल कहेंगे और सिगरेट भी फूकेंगे, कौल अल्लाह कौल रसूल भी कहेंगे, किसी की गिबत भी कहेंगे, नमाज भी नमाज में नमाज छोड़ते रहेंगे और अकीदे के दावेदार भी करेंगे, नमाज छोड़ के गपशप हाँकते रहेंगे और कहेंगे कि हम अकीदे के बड़े पक्के हैं, लोगों को धोखा भी देंगे, वादा खिलाफी भी करेंगे, फिर भी कहेंगे अहले हदीस है, लोगों को पता नहीं क्या क्या करेंगे, फिर भी कहेंगे अहले हदीस है। आज हमारे अखलाक की वजह से हमारी जमात बदनाम है, आज हमारे सलूक की वजह से हमारा मनाज बदनाम हो रहा है। याद रखिए मेरे भाइयों, मैं सरबस्त आपसे ये गुजारिश करूंगा कि अखलाक के अकीदे के साथ साथ अच्छे अखलाक का मुजाहरा कीजिए, मुस्कुरा कर मिलिए, सलाम कीजिए। ऐसा लगता कि मुस्कुराने एक पहाड़ है हजरत पे, कभी मुस्कुरा के मिलते नहीं, सलाम का जवाब नहीं देते, सलाम करते नहीं है, क्या हो गए हैं, कितने बड़े अकीदे के बन गए हैं। अल्लाह अकबर, ये तो मैंने आपके सामने मिसालें रख दी है। दुआ रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबरक तआला हमें और आपको कहने से सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।